देखो इतना रोड पे क्यों भीड़ लगी है। चलो चलो देखते हैं। वाह ये भैया, क्यों यहाँ पर भीड़ लगी। वो भाई साहब, यहाँ पर रमेश का घर गिर रहा है। चलो पूछते हैं आपका घर क्यों गिर रहा है। रमेश भैया, आपका घर क्यों गिर रहा है। हमें नहीं पता हमारा घर क्यों गिर रहा है। चलो ठीक है, बुलडोजर भैया से पूछते हैं कि इनका घर क्यों गिर रहा है। वो बुलडोजर भैया, इनका घर क्यों गिर रहा है। इनका घर सड़क पे है, इसलिए गिरा रहे हैं। तो नद गिराओ, इन बहुत गरीब है। 7 साल लेकर इनका घर छोड़ दो। इनका घर नद गिराओ, बहुत गरीब है, बहुत मेहनत से बनाए हैं। चलो ठीक है, आप कर रहे हो तो हम छोड़ दे रहे हैं। पैसा हमें दे दो, हम चले जाएंगे। बुलडोजर भैया, आई अपना पैसा लेकर चले जाओ। ठीक है भाई साहब, आप कर रहे हो तो हम पैसा लेके चले जा रहे हैं। ठीक है रमेश भैया, बहुत गरीब है, चले जाओ। ठीक है भाई साहब, हम चले जा रहे हैं। तो अब रमेश भैया घर नहीं गिराना है। चलो चलो ठीक है भाई साहब, चलते हैं हम। ठीक है रमेश भैया, हम चलते हैं। ठीक है चलो चलो, तुम जाओ भाई साहब, चले जाओ। हमारा घर तो नुकसान हो गया, माथी माथी कर दिए। चलो ठीक है, जाओ तुम।